ज़िंदगी गुजारने का मकसद ये नहीं है कि उठना है रिजक तलाश करना है खा के सो जाना है बच्चे पैदा करते जाओ रिजक इकट्ठा करते जाओ बस ये ज़िंदगी नहीं है हमारे भाई हमारी जिंदगी का असल मकसद जो है वो इबादत करना है है? और अगर किसी मर्द की खूबसूरती देखनी है ना किसी मर्द की खूबसूरती देखनी है तो उसको नमाज की हालत में जा कर देख लो बड़े तो खूबसूरत बड़ी खूबसूरती है यकीन मानो यार बड़ी खूबसूरती है और रब जो है वो कहता है क्या मेरे बंदे कयामत तक जब तक तू जिंदा है क़यामत ये सिलसिला चलता रहेगा जब तक तू जिंदा है अगर तेरे से गुना हो जाता है तो तू तौबा कर ले तुम माफी मांग ले मैं तुझे माफ कर दूंगा मैं माफ कर दूंगा सारे गुना माफ कर दूंगा वो क्यों कहा जाता है सत्तर माओं से भी बढ़कर रब जो है अपने बंदों से प्यार करता है वो तो कहता है कि माँ यफ़ादुल्लाजाबिको ओ मेरे बंदे मैं तुझे अजाब देकर क्या करूँगा माँ यफ़ादल्लाब अजाबी को मैं तुझे अज़ाब में क्यों डालूंगा वो जिसने हमें अपने दस्त कुदरत से बनाया है बड़े प्यार से बनाया है और फिर अशरफ अमखलूक़ात का लकब भी दिया है वो हमें अजाब में क्यों डालेगा ये तो हमारी अपनी खबासतें होती हैं ये हमारी अपनी हरकतें होती हैं कि हम गुनाह की तरफ दौड़ते हैं। रब को मनाना न भी बड़ा आसान है रात को उठो जब कोई ना देख रहा हो मसल्ला बिछाओ दो नदामत के आंसू शर्मिंदगी के आंसू दो बहा दो। कह बारी ताला मुझे माफ फरमा दे रब माफ कर देगा और ये दो आंसू जो गए इनका वजन कयामत वाले दिन पता चलेगा इनका वजन कितना था